अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके लिए मसाला चाय की रेसिपी लेकर आई हूँ जो बहुत ही मज़े की लगती है। 2 कप चाय के लिए मैंने थोड़ा सा अदरक, 1 बड़ी इलायची, 2 सब्ज़ इलायची, 3 काली मिर्चें साबुत, थोड़ा सा दालचीनी का टुकड़ा और थोड़ी सी सौंफ ये लिया है। अब हम 1 कप पानी पतीली में डालकर इसको उबाल लेंगे। जब पानी में बबल्स आ जाएं तो हम इसमें ये सब चीज़ें ऐड कर देंगे और इसको 1 से 2 बॉयल आने देंगे। 1 से 2 बॉयल आने के बाद थोड़ी इसमें आधा चम्मच पत्ती और 1 चम्मच चीनी का ऐड कर दें और अच्छा सा कलर आने पर 1 कप दूध का ऐड करके इसको अच्छे से फेंट लें। हमारा बहुत ही देखिए अच्छा सा कलर आ गया है। ये हमारी मसाला चाय रेडी हो चुकी है। अगर आपका गला ख़राब है या आपके गले में दर्द है तो ये चाय बहुत ही आपको बेनिफिट देगी। हमेशा याद रखें, आप यूनिक हैं, आप परफेक्ट हैं, आप हैं और आप ही हैं और आप ही दुनिया को बदल सकती हैं। सी यू नेक्स्ट टाइम। अल्लाह हाफिज़।